ये जो आप प्लांट देख रहे हैं ये प्लम और वैरायटी है हिरोमी रेड। काफ़ी अच्छी ग्रोथ है इस वैरायटी की। और आप ये देख सकते हैं 1 साल के ग्राफ्ट में लगभग इसने अपना जख्म भी हील कर लिया है। और फेदरिंग देखिए, ये 1 साल की कलम है, काफ़ी अच्छी वैरायटी है।